Subscribe now and press the bell icon. दोस्तों पूरी जानकारी के लिए वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहें और वीडियो देखने के बाद अपने सभी साथियों को इसे जरूर शेयर करें।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों को शेयर कर देना, और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर में सब्सक्राइब बटन है उसे दबा दीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलना, ताकि हमारी सभी वीडियोस आपको मिलती रहे सबसे पहले। I will get back soon with a new video on some other topic. Till that, go to our channel, enjoy our other videos. Thanks for watching. Take care. Good day.